5 टेस्ट हो गए हैं आप लोगों का। आज 6 नंबर का टेस्ट है। 100% एक्यूरेसी के बारे में सोचना है, उसी हिसाब से करना है जैसा हमने कल किया था। रेडी हो सभी? स्टार्ट।
ऊपर करिए मैडम। 38.5 99.4, 27.6 97.9, 27.3 99.5, 34 99, 42.8 99.6, 28.1 97.6, 32.3 99.3, 28 93.6, 28.2 96.4, 35.1 98.8, लाइन ही मिस कर दी, 31 98.7, 35 97.5, 29.7 98.8, 35.6 98.3, 33.7 99.6, 34 99.8, बहुत बढ़िया। लाइन मिस कर दी। हाँ जी 27 पॉइंट, लाइन मिस कर दी क्या, नीचे निकालो, ये देखो लास्ट में 29.4 97.7, लाइन मिस कर दी। 37 99.9, बहुत बढ़िया। 35.7 99.4, 29.4 99.3, 28.6 99.2, 37.1 99.2।